أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنفع الناس للناس قيل فأي العمل أفضل قال إدخال السرور على قلب المؤمن Walk with Hidayat کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں حدیث سلام پیش کرتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہمارے لمحات کو اپنی عبادت کا حصہ بنائے اور ہمارے اعمال کو عبادات کو اپنی بارگاہ میں منظور اور مقبول فرمائے اور جہاں جہاں پہ بھی ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں اس وقت سامعین سن رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ان کی توفیقات پہ خیر میں اضافہ فرمائے یہ بھی بہت بڑی اللہ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے کہ انسان بندوں کے لیے اللہ کے بندوں کے لیے کام کرے اسلام کی ان نورانی تعلیمات میں سے ایک عظیم جو تعلیم ہے وہ خدمت خلق ہے ہیومینیٹیرین سروسز عبادت ہے دام درہم سخن ہے بندگان خدا کی مدد کرنا اس کا بہت زیادہ اجر ہے لیکن جب آپ مدد کریں تو اللہ کی خاطر کریں بندوں کے لیے نہیں نیکی کر دریا نیکی کر سوشل میڈیا پہ ڈال اس کی ضرورت آپ کو نہیں آپ نیکی کریں اس کا اجر اپنے اللہ سے طلب کریں دنیا والے سارے ہم سارے کے سارے فقیر ہیں انتم الفقراء تم سارے فقیر ہو اللہ هو الغنی وہی غنی ہے وہ غنی ہے غنی مطلق بے نیاز ہم سارے نیاز مند ہم سب اسی کے محتاج ہیں لہذا بندوں پہ توقع نہ رکھیں اپنے اللہ سے توقعات کو جوڑیں اسی وجہ سے انہی عمل خیر کے سلسلے میں بندوں کے سلسلے میں خدمت خلق کے سلسلے میں ہیومینیٹیرین سروسز کے سلسلے میں اور بندگان خدا کی خدمت کے سلسلے میں بہت زیادہ روایات ہیں ایک روایت کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوچھا گیا قیلا یا رسول اللہ ای العباد احب الی اللہ پوچھا یہ گیا اللہ کے رسول یا رسول اللہ ارشاد فرمائیے کہ بندگان خدا میں سب سے بہترین بندہ کون سا ہے کون سا ہے اللہ کا سب سے پسندیدہ بندہ کون سا ہے یعنی بڑا اچھا کیا خوبصورت کوسچن ہے جی اگر ہم سارے مل کے سوال کریں اس وقت اللہ کے رسول سے یا رسول اللہ یہ ساری کی ساری ہمیں تعلیمات دی گئی ہیں ہمیں سمجھایا گیا ہے سب سے بہترین بندہ کون سا ہے حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انفع الناس للناس سب سے بہترین بندہ وہ ہے کہ جو لوگوں کے کام آئے لوگوں کی خدمت کرے لوگوں کی دکھ درد میں شامل ہو جائے لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرے یہ سب سے بہترین جو بندہ ہے سب سے پسندیدہ اللہ کا بندہ یہ ہے انفع الناس للناس قیل فأی العمل افضل پھر دوبارہ کوسچن کیا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے پہلے حضور سے سوال کیا گیا کہ سب سے بہترین اور سب سے پسندیدہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں کیا ہے فرمایا کہ جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے لوگوں کو نقصان پہنچانے والا وہ شر الناس ہے افضل الناس کیا ہے لوگوں کو خیر پہنچانے والا لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا لوگوں کو نفع پہنچانے والا لوگوں کی خدمت کرنے والا لوگوں کے دکھ درد میں شامل ہونے والا
ये इंसानियत के जो तकाजे हैं यही है, इससे पता चलता है कि वो इंसान है। और दूसरा क्वेश्चन ये किया गया, अय्युल अमल अफजल, या रसूल अल्लाह इरशाद फरमाइए सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है। सबसे बेहतरीन बंदे का आपको पता चल गया। अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरा सवाल ये किया गया कि सबसे बेहतरीन अमल क्या है। हुजूर फरमाते हैं, इदखाल सुरूर अला कल्ब المؤمن। दूसरा यानी सबसे बेहतरीन अमल ये है कि अपने मोमिन भाई के दिल को खुश करना। सुभान अल्लाह, मोमिन के दिल को खुश करना ये बेहतरीन अमल है। उसे आज़ुर्दा करना, उसे दुख पहुंचाना, उसे तकलीफ़ पहुंचाना, ये क्या है, बदतरीन अमल है। इस्तिखराज करें इन चीज़ों को हुजूर के इस अमल से, हुजूर की इस हदीस से। अल्लाह का बेहतरीन बंदा कौन है? अल्लाह का बेहतरीन बंदा वो है जो लोगों की खिदमत करता है। बेहतरीन अमल क्या है? जो लोगों के दिल को खुश करे, खुश करने वाला, लोगों के दिल को ठंडा करने वाला, इदखाल सुरूर पैदा करने वाला। वो फिर पूछा गया, कीला वमा सुरूरुल मोमिन, या रसूल अल्लाह मोमिन के दिल को कैसे खुश किया जाए, मोमिन को किस तरह खुशहाल किया जाए, मोमिन के दिल को किस तरह ठंडा कर दिया जाए। हुजूर फरमाते हैं, काला इश्बा उजौअतिही व तनफीसु कुर्बतिही व क़ज़ा दैनिही व मम मशा मा अखी फ़ी हाजतिही। सुनिए क्या पैगाम है, क्या तालीमात हैं। दीज आर द टीचिंग्स ऑफ द होली प्रॉफिट ऑफ इस्लाम। जब सवाल किया गया, या रसूल अल्लाह किस तरह मोमिन के दिल को ठंडा किया जाए, फरमाया नंबर एक, इश्बा उजौअतिही, अगर वो भूखा है, अगर वो गुरेशना है, अगर वो द स्टेट ऑफ हंगर वो है, तो क्या है, उसकी गुरेशनगी को दूर किया जाए। ये फ़कत दुआएं पढ़ने के लिए नहीं होती हैं, दुआओं पे अमल करने की ज़रूरत होती है। आप माह मुबारक रमज़ान में पढ़ते हैं, اللهم ادخل على اهل القبور السرور اللهم اغن كل فقير اللهم اشبع كل جائع। परवरदिगार हर भूखे को तू सैर कर दे। कैसे को अल्लाह कैसे करेगा हर भूखे को सैर, हमें खुद जो है आगे बढ़ना चाहिए, ऐसे अमल करने चाहिए, ऐसी सोसाइटी, ऐसे वेलफेयर सिस्टम, इस तरह की खैर जो सिस्टम है उसको हम डेवलप करें, ताकि जो है लोगों की इस वक्त जो इस्लाम ने हमेशा गुरबत के ख़िलाफ़ बयान किया है, गुरबत के ख़िलाफ़, फ़क्र के ख़िलाफ़। इसी वजह से आप ज़कात दे दें, आप खुम्स दे दें, आप इसार करें, आप कुर्बानी करें, आप ये अमल नेक करें। ये किस वजह से कि जो एक मोमिन के दिल को ठंडा करता है, उसमें सबसे पहली चीज़ यह है कि उसकी गुरेशनगी को, उसकी भूख को मिटाया जाए। इस वजह से कि गुरेशनगी और भूख बहुत खर्मनाक हुआ करती है, इसी वजह से कि अल-फ़क्र कादअन यकूना कुफ्रा, फ़क्र क्या है, इंसान को कुफ्र की मंजिल तक ले चल जाता है। कोशिश करें अपने अजीज़ व अक़ारिब के जो गरीब हैं उन तक दादरसी करें, उन तक पहुँचें। पहली चीज़ यह है इश्बा उजौअतिही, और दूसरी क्या है, व तनफीसु कुर्बतिही। अगर वो किसी मुश्किल में है, अगर वो किसी परेशानी में है, उसकी परेशानी को दूर करें। तीसरी चीज़ क़ज़ा उदैन ही, तीसरी चीज़ उसके कर्ज को भी अदा करना है। फिर हुजूर फरमाते हैं देखिए तालीमात की मुंतहा हो रही है, और वो क्या है, हुजूर फरमा रहे हैं, मम मशा मा अखी है फ़ी हाजत ही, अगर कोई शख्स एक कदम बढ़ाता है अपने मोमिन भाई की मदद के लिए। सुभान अल्लाह, आप एक कदम बढ़ाते हैं ना अपने मोमिन भाई की इमदाद के लिए, मदद के लिए। हुजूर फरमाते हैं, कान कस्याम शहरिन व एतिकाफी, गोया इस तरह है कि वो एक महीने के रोज़े रख रहा है। कितना? एक महीने के रोज़े। आपने एक कदम बढ़ाया अपने मोमिन भाई की मदद के लिए, एक इंसान की मदद के लिए, अल्लाह आपको पूरे महीने के रोज़ों का अजर देता है। वह एतिकाफ ही,
और पूरे महीने क्या है, एतिकाफ के बैठने का, एतिकाफ के बैठने का भी अल्लाह अजर देता है। फरमाया वमन मशा मा मज़लूबिन युईनहु सब्बत अल्लाहु क़दमैहि यौम तज़िल्लुल अक़दाम। और फरमाते हैं जो शख्स किसी मज़लूम की मदद के लिए चलता है, जाता है, तो फरमाया कि अल्लाह उस रोज़ उसके कदमों को साबित रखेगा कि जिस दिन लोगों के पांव डगमगा रहे होंगे, क़यामत की सख्ती से अल्लाह उसे महफूज फरमाएगा। वमन कफ़ा ग़ज़बहु वमन कफ़ा ग़ज़बहु सतर अल्लाह औरतहु। जो शख्स अपने गुस्से पर कंट्रोल करता है, अल्लाह उस पर पर्दे डालता है, अल्लाह उसके ऐबों को छुपाता है, अल्लाह उसके नकायस को मिटाता है। अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें तौफीक इनायत फरमाए कि हम जो गुरिस्नगान हैं अल्लाह के बंदे, हमें उन्हें सैर करने की तौफीक इनायत फरमाए। जो मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ों में आसानी के असबाब हमें फराहम करने की तौफीक इनायत फरमाए। और जो शख्स परेशान हाल है, हमें अल्लाह तौफीक दे कि हम उसकी परेशानियों को दूर करें। मज़लूमों की मदद करना हमें अल्लाह तौफीक दे। इस वक्त ज़माने के हालात देखें, ये जो मज़लूमीन हैं पूरी दुनिया के, हमारा फ़रीज़ बनता है हम उन सब की मदद करें और कम अज़ कम उन्हें के हक में आवाज़ बुलंद करें। अल्लाह सुबहानहु व तआला आप सबको तौफीक दे और सेहत दे, सलामती दे और आफ़ियत इनायत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।